आज की हमारी फर्स्ट न्यूज़ है यूएस एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट दैट इज़ यूसेड, इन्होंने यूनिसेफ के साथ एसोसिएशन में दूर से नमस्ते ये लॉन्च किया। तो ये जो दूरदर्शन एंड यूट्यूब सीरीज़ है जिसका नाम है दूर से नमस्ते, ये फंक्शन न्यू दिल्ली में हुआ है जिसका एम है पोस्ट पैंडेमिक वर्ल्ड में कोविड ख़त्म होने के बाद हेल्दी बिहेवियर को प्रमोट करना। और ये दूरदर्शन एंड यूट्यूब सीरीज़ हिंदी लैंग्वेज में भी अवेलेबल है और इसे एजुकेशन एंटरटेनमेंट फॉर्मेट में भी डेवलप किया गया है सो दैट ये कुछ चैलेंजेस पोस्ट पैंडेमिक वर्ल्ड के हाईलाइट कर सके। इसके बाद हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फॉर्मर टेनिस लेजेंड कैप्टन नरेश कुमार ये रिसेंटली एक्सपायर हुए हैं। तो ये लाहौर में रिसेंटली एक्सपायर हुए हैं। इंडिया की फर्स्ट फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी ये लॉन्च की जा रही है इन तेलंगाना। सो तेलंगाना लेजिस्लेटिव असेंबली ने ये अप्रूव किया है यूनिवर्सिटी ऑफ फॉरेस्ट्री एक्ट 2022। सो इसी के साथ इंडिया को जल्दी ही फर्स्ट फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी मिलेगी, वो भी इन तेलंगाना। और ग्लोबली ये थर्ड यूनिवर्सिटी ऑफ फॉरेस्ट्री कहलाएगा अपार्ट फ्रॉम रशिया एंड चाइना इन द वर्ल्ड। सो फॉरेस्ट कॉलेज एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि हैदराबाद में है, ये फुल फ्लेज यूनिवर्सिटी की तरह ये एक्सपांड होगा बाय द गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना। इसके बाद ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2022 ये रिसेंटली रिलीज किया गया है और इसे पब्लिश किया है ब्लॉकचेन एनालिसिस प्लेटफॉर्म ने जिसका नाम है चेन एनालिसिस। सो इट हैज़ रजिस्टर्ड हाईएस्ट क्रिप्टो करेंसी एडॉप्शन, मतलब इन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा क्रिप्टो करेंसी को अडॉप्ट किया है विद इंडिया रैंकिंग 4th इन द लिस्ट। सो रिपोर्ट के अकॉर्डिंग टॉप 20 कंट्रीज़ में से इसमें से 10 लोअर मिडिल इनकम कंट्रीज़ है जैसे कि वियतनाम, फिलीपाइंस, यूक्रेन, इंडिया, पाकिस्तान, नाइजीरिया, मोरक्को, नेपाल, केन्या एंड इंडोनेशिया। इसके साथ 8 अपर मिडिल इनकम कंट्रीज़ है जैसे कि ब्राज़ील, थाईलैंड, रशिया, चाइना, तुर्की, अर्जेंटीना, कोलंबिया एंड इक्वेडर। इसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ है बेस्ट वर्क प्लेस इन एशिया 2022 ये रिलीज़ किया गया है इन टर्म्स ऑफ ग्रेट प्लेस टू वर्क। सो इन द बेस्ट वर्क प्लेस इन एशिया 2022 के अकॉर्डिंग फेडरल बैंक की रैंकिंग है 63rd and it has become the only Indian bank to be listed by Great Place to Work. So ये ग्लोबल अथॉरिटी है ऑन वर्क प्लेस कल्चर और पूरे एशिया में और मिडल ईस्ट में ओवर 1 मिलियन सर्वे इसमें कंडक्ट किए गए हैं। सो ये मोर देन 4.7 मिलियन एम्प्लॉयज़ के एक्सपीरियंस रिप्रेजेंट करेगा रीजन में से। नेक्स्ट न्यूज़ है न्यूली री-इलेक्टेड प्रेसिडेंट ऑफ एंगोला। सो मेंबर ऑफ द पॉपुलर मूवमेंट फॉर द लिबरेशन ऑफ एंगोला दैट इज MPLA, इसके जो मिनिस्टर है जोआओ लोरेंको ये रिसेंटली री-इलेक्ट हुए हैं एज द प्रेसिडेंट ऑफ एंगोला। तो इन्होंने टोटल 51% ऑफ द वोट्स इन्होंने सिक्योर किए हैं। दैट मीन्स टोटल इन्होंने ओवर 3.16 मिलियन वोट्स नेशनल असेंबली में इन्होंने रिसीव किए। इसके बाद पद्मजा नायडू हिमालयन जूलॉजिकल पार्क ये डिक्लेयर किया गया है एज द बेस्ट जू इन इंडिया। तो ये है वेस्ट बंगाल के दार्जिलिंग में। सो इट हैज़ बीन डिक्लेयर्ड एज द बेस्ट जू इन द कंट्री एंड एज पर द लिस्ट सेकेंड रैंक पर है अरिगनर अन्ना
जोलॉजिकल पार्क जो कि चेन्नई में है। थर्ड रैंक पर है श्री चमरजेंद्रा जोलॉजिकल गार्डन्स जो कि मैसूर कर्नाटका में है। और फोर्थ रैंक पर है अलीपुर जोलॉजिकल गार्डन जो कि कोलकाता में है। और ये जो जू डायरेक्टर्स की कॉन्फ्रेंस हुई है इसका वेन्यू था भुवनेश्वर। नेक्स्ट न्यूज़ में है यूनिसेफ ने नीव गुडविल एम्बेसडर अपॉइंट किए हैं जिनका नाम है वेनेसा नेकाते जो कि क्लाइमेट एक्टिविस्ट है फ्रॉम युगांडा and has been appointed as the Goodwill Ambassador of United Nations National Children's Emergency Fund. So as per this report, इसमें half of the world 2.2 billion children जो है ये one of the 33 countries मतलब 33 countries से ये belong करते हैं। इसके बाद रक्तदान अमृत महोत्सव ये कंडक्ट किया गया। सो ये 15 डे ब्लड डोनेशन ड्राइव था जिसे कहा गया है रक्तदान अमृत महोत्सव, जिसे लॉन्च किया है यूनियन हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मांडविया ने ऑन द ओकेजन ऑफ प्राइम मिनिस्टर मोदीज बर्थडे। सो ये कंटिन्यू किया जाएगा टिल 1 अक्टूबर 2022 जो कि नेशनल वॉलंटरी ब्लड डोनेशन डे कहलाता है। सो इसमें अगर आप ब्लड डोनेट करना चाहते हैं सो यू कैन रजिस्टर योरसेल्फ ऑन आरोग्य सेतु ऐप और ई रक्त कोश पोर्टल। इसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ है वर्ल्ड यूथ चेस चैंपियनशिप के विनर है इंडिया के प्रणव आनंद एंड AR इलामपर्ती जिन्होंने ये टाइटल ग्रैब किया है ऑफ वर्ल्ड यूथ चेस चैंपियनशिप ओपन अंडर 16 एंड अंडर 14 कैटेगरीज और इसका वेन्यू था मेमिया इन रोमानिया। तो ये थे आज के हमारे 19 सितंबर 2022 के करंट अफेयर्स। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू।